फ्रेंड्स, तो कहिए कैसे हैं आप। मेरे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप बच्चों को हेल्दी खाना खाने के लिए कैसे एनकरेज कर सकते हैं और उनको एनकरेज करने के कई सारे टिप्स भी आपके साथ शेयर किए थे। पर साथ ही साथ एक बहुत ज़रूरी बात आपको बताई थी कि हो सकता है बच्चे के न खाने के पीछे या कम खाने के पीछे कोई रीज़न हो। अगर वो रीज़न हमने फाइंड आउट कर लिया तो हमारी मुश्किलें काफ़ी कम हो जाएंगी। हम इतने प्यार से बच्चों के लिए हेल्दी खाना बनाते हैं और उन्हें सर्व करते हैं कि हमारा बच्चा एक्टिव और हेल्दी रहे, और फिर अगर बच्चा खाने से मना कर दे तो यह सिचुएशन हमारे लिए काफ़ी मुश्किल होती है और कभी कभी तो हमें इस सिचुएशन में गुस्सा भी आ जाता है। स्पेशली जब हम सुनते हैं कि हमारी किसी फ्रेंड का बच्चा जो खाना खाने में बिल्कुल परेशान नहीं करता, अच्छे से खाना खाता है, बिना परेशान किए खुद के हैंड से खाना खाता है, तो हमें थोड़ी टेंशन भी होने लगती है कि हमारा बच्चा ठीक से क्यों नहीं खा रहा या खाना खाने से मना क्यों कर देता है, क्या उसे भूख नहीं लगती। कभी ऐसा हो सकता है कि जो फूड आपने ऑफर किया है उसका टेस्ट या उसका टेक्सचर या उसकी एरोमा बच्चे को पसंद नहीं आई हो, पर हमेशा ऐसा नहीं होता। कभी कभी उसके पीछे कोई और रीज़न भी हो सकता है। जब बच्चा खाना खाने से इनकार कर रहा है तो इसके पीछे ज़रूर कोई ना कोई रीज़न है और प्रॉब्लम को जड़ से समझकर ही हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। तो जान लेते हैं ये रीज़न क्या क्या हो सकते हैं। सबसे पहला और इम्पोर्टेंट रीज़न हमारा ये हो सकता है कि बच्चे की ग्रोथ 1 साल तक ज़्यादा होती है और 1 साल के बाद यानी कि लगभग 2 से 3 साल की उम्र में बच्चे की ग्रोथ थोड़ी स्लो हो जाती है। सो उन्हें कम कैलोरीज की रिक्वायर होती है। तो ये थोड़ा अनफेयर है कि बच्चा बड़ा हो गया है, उसकी डाइट बढ़ने की बजाय कम हो रही है, वो कम खाने लगा है या खाने में नाटक ज़्यादा करने लगा है। हाँ, आप ये भी नोटिस करेंगे कि किसी दिन बच्चे ने अच्छे से खाया है और किसी दिन बहुत कम खाया है, बट इट्स एब्सोल्युटली नॉर्मल। अभी जिन बच्चों को न्यू फूड ट्राई करने के लिए या खाना फिनिश करने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा प्रेशराइज किया जाता है, ज़बरदस्ती उनके मुंह में ठूस ठूस के खाना भरा जाता है, तो ऐसे बच्चों की भूख और खाने की इच्छा दोनों ही कम हो जाती है। सो खाने के लिए बच्चे को एनकरेज करें, बच्चे को प्रेशराइज नहीं करें, वरना इसका उल्टा ही इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर बच्चों को भूख लगती है तो उन्हें सबसे सही ऑप्शन स्नैक्स का लगता है, क्योंकि उसमें ना तो उन्हें अपना खेल कूद छोड़ने की ज़रूरत है, ना ही बोरिंग मील की तरह एक जगह बैठकर उसे खाने की ज़रूरत है। और अभी स्नैक्स से अगर उन्होंने पेट फुल कर लिया तो सोचो क्या होगा, बच्चे मील स्किप करने लगेंगे। और अगर मील स्किप करेंगे तो ज़्यादा स्नैक खाएंगे, क्योंकि हमें भी टेंशन रहेगी ना, यार इन्होंने कुछ नहीं खाया है, एटलीस्ट भूखे ना रहे, चलो स्नैक्स ही दे देती हूँ। पर क्यों देना है? लंच डिनर का टाइम क्यों फिक्स नहीं है? जब बच्चे का लंच टाइम है या डिनर का टाइम है तो क्यों उस वक्त लंच और डिनर प्रिपेयर नहीं है? इसीलिए हमेशा एक शेड्यूल फिक्स रखें ताकि बच्चों को स्नैक्स का टाइम भी प्रॉपरली मिल सके। और आपका जब शेड्यूल फिक्स रहेगा तो आपको भी पता रहेगा कि कब मुझे लंच प्रिपेयर करना है और कब मुझे डिनर प्रिपेयर करना है। और आप ये भी कर सकते हैं कि मील टाइम पर ही एज अ फूड ऑप्शन बच्चों को फेवरेट स्नैक सर्व कर सकती हैं, पर वो हेल्दी होना चाहिए ताकि वो मील टाइम को भी एंजॉय कर सके। जैसे मेरे बेटे को पीनट चिक्की काफ़ी पसंद है तो मैं उसे एज अ स्वीट्स सर्व कर देती हूँ, तो वो मील टाइम के लिए हैप्पीली एनकरेज होकर तैयार हो जाता है। बच्चे के खाना न खाने के पीछे एक रीज़न ये भी हो सकता है, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, शायद आपको याद होगा, कि इस एज में बच्चे लाइफ को नेविगेट करना और खुद के कुछ पार्ट्स को कंट्रोल करना सीखते हैं। और उन्होंने एक नया वर्ड नो ये भी सीखा है। और ईटिंग ही ऐसी पहली चीज़ है, पहला एरिया है जहाँ बच्चे मास्टर होते हैं और नो बोल के वो अपने कंट्रोल करने की कैपेसिटी को हमें शो करते हैं। सो नो बोलना फूड के लिए एक जनरल सी सिचुएशन है। इस एज में बच्चे फूड के टेक्सचर, फूड की स्मेल, फूड की अपीयरेंस और न्यू या अनफेमिलियर फूड को देख के थोड़ा सेंसिटिव हो जाते हैं। मतलब हो सकता है उन्हें नया फूड या अनफेमिलियर फूड पसंद ना आए, तो आप उन्हें कुकिंग में शामिल करके या रिवॉर्ड का लालच देकर इस टेम्परेरी फेज से डील कर सकते हैं। अगर आप बच्चे को इजीली खाने में हेल्प करने के लिए बुक्स, टीवी, फ़ोन या टॉयज़ को यूज़ कर रहे हैं तो मे बी ये चीज़ें बच्चे को हेल्प करने के बजाय बच्चों के अगेंस्ट भी काम कर सकती है। ये टेक्निक से बच्चे इजीली डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। सो हो सकता है बच्चे के खाने पर इन चीज़ों का नेगेटिव इम्पैक्ट हो, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता है कि वो क्या खा रहे हैं और कितना खा रहे हैं। सो ओवर ईटिंग, लेस ईटिंग, ईटिंग टाइम में डिस्ट्रैक्शन के ही रिजल्ट्स हैं। बेस्ट है आप पहले बच्चे को सिर्फ और सिर्फ खाने पर फोकस करने दें, बाद में बाकी सब चीज़ें। अगर बच्चा डिनर नहीं करना चाहता है तो हो सकता है दिन भर की भाग दौड़ की वजह से, खेल कूद की वजह से बच्चा बहुत थक गया हो
स्पेशली जब बच्चा दिन में बिल्कुल भी नहीं सोया हो, तब डिनर स्किप करने के चांसेस थोड़े ज़्यादा होते हैं। बट डोंट वरी, दे जस्ट इंक्रीज देयर ईटिंग एट द नेक्स्ट मील। बच्चे हों या बड़े हों, बीमार होने पर हमारी भूख कम हो ही जाती है, बट ये शॉर्ट टर्म होता है। जब भी हम या बच्चे बेहतर महसूस करने लगेंगे तो हमारी और बच्चे की भूख भी वापस आने लगती है। बट बीमारी में हमें एक बात का खास ख्याल रखना चाहिए, हम हों या बच्चे हों, हाइड्रेट रहना है। बच्चे जिनको कोई मेडिकल इशू होता है जो उनके खाने पीने में इंटरफेयर करता है, जैसे किसी तरह की या किसी फूड से एलर्जी है, चबाने में या निगलने में किसी तरह की दिक्कत है, कॉन्स्टिपेशन है या एसिड रिफ्लक्स की प्रॉब्लम है, उन पेरेंट्स को डॉक्टर या किसी डाइटिशियन से कंसल्ट कर लेना चाहिए। जनरली बच्चे इन्हीं में से किसी रीज़न की वजह से खाने से मना करते हैं। अगर आपने रीज़न फाइंड आउट कर लिया है तो उसे सॉल्व करने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और उन्हें हेल्दी ईटिंग के लिए कैसे इनकरेज करना है ये तो मैं आपको अपने पिछले वीडियो में बता ही चुकी हूँ। हाँ, अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे को भूख कम लगती है या आपका बच्चा कम खाता है, तो बच्चे की एपेटाइट को कैसे बूस्ट करना है ये मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, और ऐसे कई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।